ए फॉर एप्पल, एप्पल माने सेब। बी फॉर बॉल, बॉल माने गेंद। सी फॉर कैट, कैट माने बिलार। डी फॉर डॉग, डॉग माने कुत्ता, DOG डॉग। ई फॉर एलिफेंट, एलिफेंट मतलब हाथी, ELPHANT। एफ फॉर फिश, फिश मतलब मछली। जी फॉर ग्रेप्स, ग्रेप्स मतलब अंगूर। एच फॉर मुर्गी, हैन मतलब मुर्गी। आई मतलब आइसक्रीम जो हम गर्मी में खाते हैं, आइसक्रीम। जे फॉर जग, जग मतलब जग। के फॉर काट, काट मतलब पतंग। ए फॉर लाल, लाल मतलब शेर।